हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, वेलकम वेलकम यू ऑल गाइस, वेरी वार्म वेलकम टू यू ऑल ऑन दिस क्लास. एंड वी शैल बी यू नो टेकिंग यू थ्रू यू नो टुडे थ्री टॉपिक्स इन फैक्ट, यू नो, बट दीज आर थ्री स्मॉल टॉपिक्स. सो आई हैव ट्राई टू पुट देम टुगेदर. इट्स बोट्स एंड स्टीम, रेसिस एंड सर्कुलर मोशन, राइट? एंड so this class I hope you will be enjoying, and we will be able to do these questions. These are really important because I call BRC as the application of your TST concepts, application of the TST concept. So when you are able to apply, because you know, CAT examination, it likes the application part more rather than asking you direct questions. So over the years, what we have seen, the number of questions from boats, races and circular motion are increasing at a, you know, at a very good pace. So if you are good at it, definitely it is going to help you, you know, this particular thing. Okay guys, so now let us start with this thing. So let us first understand, there are, you know, three different topics. So I will be taking you through all the three topics one by one. So stay tuned till the end so that you can get to know all the different topics, right? And you are able to, you know, understand each of the topic well. And so we will start with boats and steam, and all welcome to everyone, those who have joined for the first time. And please do like, subscribe, share the channel, whatever you can do it. So this is a 200 hours complete course for all of you. This 200 hour course is free and open for everyone, right? And apart from that, you can download the app from the Android Play Store, and there are 10,000 plus questions, you know, which you can practice along with it. And on the Telegram channel, you can probably ask the doubts and interact with the community. And for anything, you can, you know, interact with us at this number. So those who are downloading the app, please do join this batch, YTCAT 2020. Thousands of the students have already been part of it. And if you have not shared, subscribed, and whatever all, please do that. Wo bhi sab kar sakte hai, bhai log. Okay, so moving ahead with, you know, today's class. So first thing first is, you should be very clear what exactly we mean by these two terms. Downstream and upstream. So what is the difference between downstream and upstream? क्या फ़र्क क्या रहता है भाई इसमें, और उसके पहले ही इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? देखो, जब हम रिलेटिव मोशन की बात करते हैं, तो रिलेटिव मोशन में एक पार्ट तो हो गया जो हमने ट्रेन में किया था, एक ट्रेन के विद रिस्पेक्ट दूसरी ट्रेन कैसे चल रही है, वो एक पार्ट हो गया रिलेटिव मोशन का. रिलेटिव मोशन का दूसरा पार्ट क्या है? दूसरा पार्ट ये है कि जब एक ट्रेन चल रही है, तो अगर उस ट्रेन के ऊपर बंदा चल रहा है, राइट, चलती हुई ट्रेन के ऊपर बंदा चलेगा, तो वो हमारे जो है रिलेटिव मोशन का सेकंड टाइप हो गया. उसका एक, हालांकि दिस एग्जांपल ऑफ यू नो पर्सन मूविंग ऑन अ ट्रेन, वी विल डू इट इन द नेक्स्ट क्लास, बट राइट नाउ वी विल डू द सिंपलर एग्जांपल वेयर द वाटर इज फ्लोइंग एंड वी हैव अ बोट विच इज फ्लोइंग, यू नो, विच इज मूविंग ऑन द वाटर, right, on the moving water in fact. So if a boat is moving in the still water, it's a speed, we call it as a normal speed or the speed of the boat, and the boat of the stream is the stream, the speed of the water. It can be written as current, it can be written as stream. And yeah, Eid Mubarak, yeah, sab bhaijaan, sabko, aur jo hamare dost hain, aur sabhi ko, you know, Eid ki bahut bahut mubarak. And may God, you know, shower all happiness on all of you, and Eid ki bahut bahut aap sabko jo hai wo badhai ho, right? Eid Mubarak. So aur Eid bhi dena mat bhuliye, right? Okay. So guys, down when speed is your upstream and downstream. If a person is moving with the stream, like stream is going at a speed of 5 km per hour and my you know, my boat is moving at 15 km per hour, so what I will say is my total speed becomes 20 km per hour. So this 20 km per hour is your, what is this? This is your downstream. Downstream is as good as, you know, when you are moving a cycle, right? If there is a, you know, you are going down the hill and you know, you're moving on a cycle,
So in this cycle, you are driving your cycle at a 15 kilometer per hour, and the slope helps you go with the 5 kilometer per hour. So your net speed downstream will be your 15, 20 kilometer per hour. Downstream, you can also say along the stream or with the stream. Whereas upstream, we can say against the stream or opposite to the stream. और अगेंस्ट द स्ट्रीम में हमारा यहाँ माइनस हो जाएगा, बिकॉज द नेट स्पीड विल बी रिड्यूस्ड. सी इफ यू नो द वाटर इज फ्लोइंग एट 5 किलोमीटर पर आवर एंड आई एम मूविंग अगेंस्ट द वाटर, सो माई स्पीड विल रिड्यूस टू 10 किलोमीटर पर आवर. इज इट एवरी वन क्लियर विद द डाउन स्ट्रीम एंड अप स्ट्रीम कॉन्सेप्ट? वेरी गुड, एंड वेलकम टू ऑल ऑफ दोज हू हैव ज्वाइंड अस फॉर द फर्स्ट टाइम. ओके गाइज, नाउ इफ यू हैव टू कैलकुलेट द रिवर्स, right, for example you are given that there is a upstream is 16 and downstream is your upstream is 16 and downstream is your 20, right? So you have to find the speed of boat and the speed of water. So दोनों को add करके दो से divide कर देंगे, 18 आ जाएगा हमारा speed of water, speed of boat in normal water, और 2 आ जाएगा मेरा speed of stream. दोनों को minus करके divide by 2 कर देंगे, दोनों को plus करके divide by 2 करेंगे. गोइंग विद द फ्लो एक बहुत अच्छा नॉवल भी है, अगर आप पढ़ना चाहें, गॉन विद द विंड, राइट, मज़ा आ जाएगा पढ़ के आपको. या गॉन विद द विंड पढ़ लीजिएगा, बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगा. इट्स ए गुड नॉवल टू रीड एंड बट नॉट एट द लेवल वन. आई वुड रिकमेंड इट टू रीड एट लेवल टू. सो डोंट स्टार्ट विद दिस नॉवल, अदरवाइज यू विल गेट बोर्ड. ओके, नाउ हेयर इज अ क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू. एक आदमी है जिसकी स्पीड 6 किलोमीटर प्रति घंटा है और वो खड़े पानी में 6 किलोमीटर प्रति घंटा है. अगर वो पानी के साथ चलता है और पानी की स्पीड 2 है, तो भाई उसकी स्पीड क्या हो जाएगी? 8 हो जाएगी. और अगर वो अगेंस्ट चलेगा तो वो स्पीड हो जाएगी हमारी 4 किलोमीटर प्रति घंटा. ठीक है, जो लोग हमारे भाई दोस्त हु आर वॉचिंग इट फ्रॉम साउदर्न इंडिया, वेयर यू नो पीपल आर नॉट वेरी कम्फर्टेबल विद हिंदी लैंग्वेज, सो आई वुड रिकमेंड यू टू जस्ट लर्न द नंबर्स, राइट, एंड रेस्ट वी कैन वेरी वेल अंडरस्टैंड. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड द नंबर, राइट. सो इट्स यू नो आई विल ऑल्सो ट्राई टू कीप कंटेंट यू नो इन इंग्लिश ऑल्सो, बट बहुत बार मैं हिंदी यूज़ करता हूँ, तो आप हिंदी को समझने का थोड़ा थोड़ा कोशिश करें और मैं भी थोड़ा थोड़ा कोशिश करूँगा. ओके गाइस, ओके. राहुल अपस्ट्रीम 10 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है, डाउनस्ट्रीम 18 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है. भैया खड़े पानी में जो मैन का रेट पता करना है और हमें करंट का रेट पता करना है, राइट. सो फॉर दिस वी विल एड अप दिस टू एंड डिवाइड बाई टू, वी विल गेट 14. 14 will be the rate of man in the still water, and we will subtract these two and divide by 2. 4 will be the rate of the current, rate of the stream, rate of the water, rate of the flow. Right. Okay, guys, shall we move ahead? Don't forget to share and like and subscribe the channel. I hope you are enjoying the content. Okay, now the next question is, ek boat 8 घंटे में 48 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम चली जाती है, नीचे चली जाती है. 12 घंटे में वही बोट अपस्ट्रीम चली जाती है. ऑब्वियसली जब अपस्ट्रीम जाएगी तो भैया उसको टाइम ज़्यादा लगेगा. अब बोट की स्पीड और आपको करंट की स्पीड पता करनी है, ठीक है. तो इस क्वेश्चन को करने के लिए पहले हम हमारी बोट की डाउनस्ट्रीम निकाल लेंगे. तो बेटा जी डाउनस्ट्रीम मेरे पास आ गया, 48 को 8 से डिवाइड आ गया 6 किलोमीटर प्रति आवर. अपस्ट्रीम आ गई हमारी, अपस्ट्रीम आ गई 4 किलोमीटर पर आर. तो यहाँ से बोट की स्ट्रीम जो आएगी, इन दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे, 5 आएगा. वाटर का जो आएगा बेटा जी, वो वाटर का आएगा 1. ठीक है, ओके. आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू एवरीवन. नाउ लेट अस मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ठीक है, एक आदमी डाउनस्ट्रीम 30 किलोमीटर जाता है और अपस्ट्रीम वो जो है कितने दिन में जाता है? 3 घंटे में जाता है. दोनों टाइम टाइम सेम है, पर डाउनस्ट्रीम क्योंकि उसकी स्पीड ज़्यादा बढ़ जाती है, तो 3 घंटे में वो भैया हमारा कितना? सभी लोग आंसर किया करो, जो लोग लाइव देख रहे हैं वो आंसर करो. यही फ़ायदा है लाइव देखने का. जब आप रिकॉर्डेड देखते हैं
तो आप एक लेक्चर की तरह सुनते हैं, आप इंटरेक्ट नहीं कर पाते, बट यहाँ पे आप साथ साथ में इंटरेक्ट भी कर पाते हैं। इसीलिए आई एडवाइज यू ऑल, प्लीज़ डू वॉच इट लाइव। और आपका जो दोस्त, फ्रेंड, भाई, बंधु, सखा, सहेली, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड का भाई, बॉयफ्रेंड की बहन, गर्लफ्रेंड का भाई, गर्लफ्रेंड की बहन, और उनके सब कज़न और सिबलिंग्स, उनको भी आप बोल सकते हैं कि आप इसको आप लाइव देखा करें, क्योंकि लाइव देखने के जैसा कोई है ना रिप्लेसमेंट नहीं है उसका, ठीक है। हाँ, अगर मजबूरी है तो यू कैन डू दिस ऑल्सो। ये वाला जो 30 है हमारा, और ये 3 आवर्स में है। सो माई डाउन स्ट्रीम कम्स हेयर टू बी 10 एंड अप स्ट्रीम कम्स हेयर टू बी 6। डाउन स्ट्रीम 10 है, अप स्ट्रीम 6 है, दोनों को ऐड करेंगे, दो से डिवाइड कर देंगे, 8 आ गया। व्हाट इज दिस 8? 8 इज माई, व्हाट इज 8? 8 इज माई स्पीड ऑफ द बोट। एंड माइनस करके डिवाइड बाई 2 करेंगे, 2 इज माई what we call speed of the water, speed of the current. और इसने speed of the current ही पूछी, इसलिए 2 is the answer. very good विजय जैन जी, शशि, पूजा गुलाटी, बहुत अच्छा बच्चा लोग, ठीक है। इसको फटाफट फटाफट आप शेयर कर दिया करो, ओके, तभी ग्रो करेगा, है ना, ओके, पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। रमन कैन ग्रो 42 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम और ये 24 6 घंटे में। सेम क्वेश्चन है जैसे पहले किया था, फटाफट ये हमारा आ जाएगा 7 और ये हमारा आ जाएगा 4। डाउन स्ट्रीम इज 7, अप स्ट्रीम इज 4, और इनको प्लस करके डिवाइड बाई 2 करेंगे, 5.5 आ गया, 5.5। व्हाट इज दिस? दिस इज द स्पीड ऑफ द बोट। वाटर विल बी 1.5, वाटर विल बी 1.5 या किलोमीटर पर आर जरूर लगेगा साथ में, प्लीज कीप केयर। राइट, ओके, लेट्स गो अहेड गाइस, आगे चलते हैं। रेशियो ऑफ द टाइम टेकन बाय द बोट टू कवर अ डिस्टेंस ऑफ 64 किलोमीटर अलोंग द स्ट्रीम टू द टाइम टेकन टू द अगेंस्ट द स्ट्रीम इफ द स्पीड ऑफ द बोट इज 12 एंड 4। तो ये टाइम की रेशियो पूछ रहा है अभी। डिस्टेंस हमारा फिक्स है, 64 किलोमीटर जाना है। पानी जो चल रहा है, पानी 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 जो चल रहा है, ब्लू है, सनी सनी हमारे श्री श्री जो क्या नाम है, हनी सिंह जी हैं जो, तो वो बताते हैं कि ब्लू है पानी पानी पानी। उस ब्लू पानी के अंदर जो चल रहा है जो पानी, वो 4 किलोमीटर पर आर की स्पीड से चल रहा है, राइट। और जो पानी है और बोट है वो 12 की स्पीड से चल रही है। तो भाई साथ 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 में चलेगी तो 16 हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम 16 आ जाएगा, एंड अप स्ट्रीम हमारा आ गया 8, अप स्ट्रीम आ गया 8। तो जो रेशियो है वो 1:1 किसकी पूछी है, अलोंग द टू अगेंस्ट, अलोंग द टाइम लगेगा 1, अगेंस्ट टाइम लगेगा हमें 2, क्योंकि डाउन और अप की जो स्पीड की रेशियो है वो 2:1 है। तो बेटा जी टाइम की रेशियो हो जाएगी 1:2। ये ध्यान रखना है किससे किसका पूछा है, कई जगह 1:2 होता है और हम 2:1 वो दे देते हैं, राइट। या ओके गाइस, 2:1 गलत हो जाएगा विनीत कुमार जी। और आपने देखा यहाँ पे ये 64 आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ, 64 डजंट हैव एनी पर्पस। अगर ये डिस्टेंस नहीं भी दिया होता, जस्ट इतना बताया होता कि डिस्टेंस सेम है तो भी काम चल जाता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। एक आदमी 7 किलोमीटर प्रति घंटा से खड़े हुए पानी में चलता है, बोट की स्पीड जो है वो 3 है, ठीक है। आगे जाने में और वापस आने में उसको 7 घंटे लगते हैं। भैया ये क्वेश्चन थोड़ा स्टार मार्क कर लो, क्योंकि इसमें थोड़ा थोड़ा घपला है और थोड़ा ध्यान देने वाला क्वेश्चन है, राइट। तो 7 घंटे आगे जाने में और 7 3 टोटल पीछे आने में टोटल ये टाइम लगता है, हमें डिस्टेंस पता करना होगा। पहले तो बेटा जी सबसे पहले यहाँ पे हम डाउन स्ट्रीम पता करेंगे। डाउन स्ट्रीम क्या आ गई हमारी, 10 आ गई। व्हाट इज माय अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम आ गई हमारी 4। मंडे टू फ्राइडे 12 बजे, 12 बजे लाइव आ जाएगा, ठीक है। अब हमारा को क्या करना है कि भाई आते जाते डिस्टेंस टाइम कितना लग रहा है, 7 आवर्स। तो ये जो आएगा हमारा डी टोटल डिस्टेंस डिवाइड बाय 10 प्लस डी डिवाइड बाय 4, ठीक है, इज इक्वल टू 7। यहाँ से हमारा सॉल्व हो जाएगा।
क्योंकि ये 7 आवर्स में ही है, तो इसको हमें करने की ज़रूरत नहीं है। तू चल, मैं आया, या घर वाला क्वेश्चन थे ना, ऑफिस से घर जाता है बंदा, घर से ऑफिस आता है, वो सेम क्वेश्चन है, बट उसमें उसने क्या किया, स्ट्रीम्स एंड बोट का तड़का लगा दिया उसमें, राइट। इट हैज़ यू नो रोल्ड इट अप विद बोट्स एंड स्ट्रीम, बट द क्वेश्चन इज यू आर गिवन यू नो टोटल टाइम फॉर डिफरेंट स्पीड्स एट द सेम डिस्टेंस, सो यू हैव टू टेल यू नो दिस थिंग। गॉट इट एवरी वन? नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम वैसा ही क्वेश्चन है, तो फटाफट करेंगे। डिस्टेंस डी बाई 12, मैं सीधा सीधा डी बाई 12 लिख दूंगा, प्लस डी बाई 8 इज इक्वल टू 5। फटाफट बताइए डी क्या आया यहाँ से, सेम क्वेश्चन है, बहुत अच्छा। सो 24 इज द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, आई होप एवरी वन इज गेटिंग इट राइट। 22 नहीं आएगा मृदुल तनेजा जी, गलत हो गया, 24 आएगा बेटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 किलोमीटर पर आवर है, 1.2 आपका वाटर का है, टोटल 1 आवर लग रहा है, तो एक्स अपॉन कुछ भी ले लो, एक्स ले लो, डी ले लो, 7.2 प्लस एक्स अपॉन 4.8 शुड बी इक्वल टू 1। यहाँ से फिर आपको थोड़ा सॉल्व करने में मज़ा आएगा, राइट। तो ये वाला जो क्वेश्चन है, फटाफट मेरे को सॉल्व करके आंसर बताइए इसका क्या आएगा। तो ये वाला जो क्वेश्चन है, इसमें कैलकुलेशन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, कॉन्सेप्ट वाइज ये डिट्टो सेम क्वेश्चन है जो आप बड़े आराम से बड़े प्यार से कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 2.8। अब देखो आगे वो हमारे साथ क्या गड़बड़ कर सकता है, कि वो बता रहा है टोटल टाइम, वो बता सकता है कि रो अप करने में रो डाउन करने से इतना ज़्यादा टाइम लगता है, वो एब्सोल्यूट में भी हो सकता है और वो जो टाइम है वो रिलेटिव में भी हो सकता है। 3.6 तो नहीं आएगा शायद, सोनरस करण जी थोड़ा गलत हो गया, आपका कैलकुलेशन गड़बड़ आ गया है, ठीक है। तो जो रिलेटिव टाइम दिया हो सकता है वो दो तरीके से हो सकता है, एक तो बोलेगा भाई उसको डाउन स्ट्रीम को अप स्ट्रीम से 1 घंटा कम लग रहा है, या वो बोलेगा डाउन स्ट्रीम को अप स्ट्रीम से 20% ज़्यादा या 20% कम टाइम लग रहा है, ठीक है। सो बोथ वेज वी हैव टू सी। विशाल रावल गलत हो गया, देखो ना ऐसे ही होता है, हमने क्या किया, हमने क्वेश्चन वही है जो पिछले 2 बार मैंने कराया, बट थोड़ा सा वैल्यू डिफिकल्ट कर दिया तो आप राइट यू नो गड़बड़ हो गई है ना, तो यू वी हैव टू बी केयरफुल। चलिए ये क्वेश्चन करते हैं, कमल कैन रो अ सर्टेन डिस्टेंस डाउन स्ट्रीम 12 घंटे में, राइट, एंड कैन रिटर्न द सेम डिस्टेंस, अप स्ट्रीम आएगा वापस, तो नो उदिति इट विल नॉट बी 28.8, इट विल बी 2.88। वहाँ पे टीटा क्वेश्चन आएगा तो फंस जाएंगे नहीं बेटा, हाँ, बी वेरी केयरफुल व्हाइल टाइपिंग। इफ द स्ट्रीम फ्लोज एट ए रेट ऑफ 6 किलोमीटर पर आवर, अगर स्ट्रीम 6 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से फ्लो करती है, फाइंड द स्पीड ऑफ कमल इन स्टिल वाटर, तो उसकी स्पीड हमें स्टिल वाटर में पता करनी है, राइट, उसकी खड़े पानी में कितनी स्पीड है। नाउ हमारा यहाँ 12 है और यहाँ पे 18 है, और स्ट्रीम का स्पीड दिया हुआ है 6, कमल की स्पीड नहीं दी, कमल की स्पीड मान लेते हैं k, तो k प्लस 6 बिकम्स डाउन स्ट्रीम, k माइनस 6 बिकम्स अप स्ट्रीम। हाँ, k माइनस बिकम्स अप स्ट्रीम, दिस बिकम्स डाउन स्ट्रीम। अब डाउन स्ट्रीम की टाइम कितना है, 12 आवर्स, सो इनटू 12 कर दिया, अप स्ट्रीम का टाइम कितना है 18, इसको 18 कर दिया, क्योंकि स्पीड इनटू टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस, तो बोथ साइड में डिस्टेंस विल बी सेम, इन दोनों को इक्वेट कर देंगे हमारा आंसर आ जाएगा, राइट। लेट अस सी व्हाट विल बी माय आंसर।
this is 2, this is 3. So guys, 2k plus 12 is equal to 3k minus 18. So from here my k comes out to be, k comes out to be 30. So this is the speed of the, अब वो डिस्टेंस भी पूछ सकता है, राइट, डिस्टेंस कितना है. तो स्पीड जब 30 है के की, और अपस्ट्रीम में उसकी स्पीड हो जाती है 36, सो 36 इंटू 12 द आंसर विल बी 432. गॉट इट? एवरीवन गॉट? 4 नहीं आएगा विनीत कुमार जी, गुरप्रीत सिंह जी, राइट, वेरी गुड गाइस. नेक्स्ट क्वेश्चन करके दिखाओ. इट टेक्स ट्वाइस एज लॉन्ग एज टू रो अप एज टू रो डाउन. ऊपर जाने में वर्सेस नीचे आने में डबल टाइम लगता है. अगर स्पीड 6 है स्ट्रीम की तो कुणाल की स्पीड पता करें. सेम हो गया भाई, कुणाल की k प्लस 6 हो गई, दूसरी साइड k माइनस 6 हो गई. क्योंकि यहां हमें डबल टाइम लग रहा है. क्या लग रहा है? डबल टाइम. तो ये t हो गया, ये 2t हो गया. इसको इक्वेट कर देंगे, t t कैंसिल हो जाएगा, सीधा ही 2 भी लिख सकते हैं, बट जस्ट समझाने के लिए लिख दिया मैंने. सो k प्लस 6 इज इक्वल टू, तो k comes out, ठीक है, very good. All those who are getting 18 is very nice. अच्छा, अगर यहाँ पे thrice होता, ये फटाफट करके दिखाओ. अगर मैं यहाँ change कर दूँ, thrice कर दूँ, तो क्या आंसर आएगा? What will be the answer if I put it thrice here? तो थ्राइस के लिए क्या हो जाएगा? सेम वैसे ही करेंगे. मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ. k प्लस 6 इज इक्वल टू 3k माइनस 18. सो k विल कम आउट टू बी 12. वेरी गुड. राजेश कैन रो 12 इन स्टिल वाटर. उसको डबल टाइम लगता है रो अप करने में एज टू रो डाउन. फाइंड द रेट ऑफ द स्ट्रीम. फटाफट देखते हैं कौन इसका आंसर सबसे पहले निकालता है, उसके लिए हम ताली बजाएंगे, ठीक है. सो इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा? राजेश प्लस 12 is equal to twice into Rajesh minus 12. Rajesh आ गया 36. ठीक है, तो जिस जिसका 36 है फटाफट बताओ, और हम आपको बताते हैं कि ये गलत है. ठीक है, ये आंसर गलत है, क्योंकि राजेश की स्पीड तो दी हुई है, हमें स्ट्रीम का स्पीड पता करना है. तो 12 माइनस स्ट्रीम इज इक्वल टू ट्वाइस इंटू 12 प्लस स्ट्रीम. गॉट इट? 4 आंसर आएगा. तो ये ध्यान रखना है, गड़बड़ नहीं करना भैया, राइट. द आंसर विल बी 4, राइट. तो ये छोटे से डिफरेंस से गड़बड़ हो जाता है ये क्वेश्चन. दिस इज व्हाट मिस्टेक मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट मेक व्हाइल दे आर आंसरिंग द क्वेश्चन. गड़बड़ कर देते हैं बहुत सारे लोग. चलिए, अब रिलेटिव में दिया हुआ है, एब्सोल्यूट में नहीं दिया हुआ, ठीक है. उससे डेढ़ गुना, 50% मोर, सिंपली 1.5 टाइम हो जाएगा. राहुल 16 है और स्ट्रीम का पता करना है, तो 16 माइनस एस
और दूसरा हो जाएगा 16 प्लस s। अब ऑब्वियसली 1.5 टाइम्स किधर करेंगे, इधर करेंगे भैया, क्योंकि कम स्पीड को ज़्यादा टाइम लगेगा ना, इन दोनों को इक्वेट कर। तो ये आ जाएगा यहाँ से आपका 24 माइनस 1.5 s इज इक्वल 16 प्लस s। तो आपका ये आ गया s इज इक्वल टू 8 डिवाइड बाई 2.5 3.2। लास्ट क्वेश्चन में जो 2 है ना मल्टीप्लाई, वो हमेशा माइनस वाले से ही होगा, माइनस वाले से इससे होगा क्योंकि जहाँ माइनस है वहाँ स्पीड कम हो गई, जहाँ प्लस है स्पीड ज़्यादा हो गई, तो कम स्पीड में ज़्यादा टाइम लगेगा ना भाई। वेरी गुड, दोज हु हैव जॉइंड अस लेट, वेलकम। वन मोर क्वेश्चन, देन वी विल मूव टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन। रवि x किलोमीटर पर आर से रो करता है, उसको 60% ज़्यादा टाइम लगता है रो डाउन एज टू रो अप। इसके बाद मैं थोड़ा शॉर्टकट भी बताऊँगा, चुटकी वाला तरीका। फाइंड द एक्स रेट ऑफ द स्ट्रीम, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस 6 एंड एक्स माइनस 6। तो ऑब्वियसली मल्टीप्लाई किसके साथ करेंगे, इसके साथ करेंगे। यहां सॉल्व कर लिया मैंने इसको, तो ये हो जाएगा पॉइंट 6 इज इक्वल टू 15.6। तो 0.6x, या so x will become equal to 26 आ जाएगा। got it everyone? वो विनीत, वो गलती से उधर उधर लिखा जाता है, बट यू हैव टू बी केयरफुल। हाँ, रेसिस में जाने से पहले इसका एक फंडा समझ लीजिए, राइट, कि अगर स्पीड डबल होगा तो टाइम 3 गुना लगेगा, और अगर स्पीड 3 गुना होगा तो टाइम डबल लगेगा, राइट। 1 2 का 3, 3 2 का 1, ऐसे क्या करेंगे, जब टाइम डबल होगा, दोबारा देखो, जब बोट और स्ट्रीम इंटू 3 में होंगे तो टाइम इंटू 2 में आएगा, और जब इंटू 2 में होंगे तो टाइम इंटू 3 में आएगा। कई बार ऐसा क्वेश्चन सीधा सीधा आ जाता है तो मजा आ जाता है, कि अगर मान लो भाई 12 स्पीड है आपकी, यही क्वेश्चन करते हो, है ना, और टाइम ट्वाइस है तो स्पीड का रिलेशन 3 होगा, 4 आंसर आ गया। अब यहाँ पे है कुणाल ट्वाइस ले रहे हैं तो स्पीड 18 आंसर आ जाएगा, ठीक है, समझ आ गया। चलिए रेसिस करते, तो रेस में क्या होता है, ए बीट बी बाई 2 रेस। दो तरीके की रेस होती है, कौन कौन से तरीके की रेस होती है भैया लिख के जरूर बताइए, व्हाट 2 टाइप ऑफ रेस इज देयर यू शुड टेल। इन 1 टाइप ऑफ रेस यू नो यू बीट बाय टाइम, अनदर टाइप ऑफ रेस यू बीट बाय डिस्टेंस, देन देयर इज समथिंग कॉल्ड लीड बाय टाइम, देन लीड बाय डिस्टेंस, देन देयर इज डेड हीट। सो स्पीड का क्या रिलेशन है,
का थ्री, वन टू का नहीं, थ्री कर देंगे, अगर वन और टू होगा तो थ्री टाइम्स आ जाएगा, कहीं भी है ना, अगर सीधा सीधा, ये थोड़ा शॉर्टकट है, अगर ये ट्वाइस होगा टाइम तो स्पीड थ्राइस आ जाएगी, अगर टाइम थ्राइस होगा तो स्पीड ट्वाइस आ जाएगी। हाँ, तो इन्होंने कहा कि रेस दो तरीके की, ये सब बताऊंगा आज मैं, लीनियर और सर्कुलर, सर्कुलर रेस और स्ट्रेट रेस। वैसे आपने, मेरे को लगता नहीं है कि रेस देखी है और गाना सुना है, उसमें क्या कहता है, रेस सांसों की, रेस धड़कन की, दो ही चीज़ का रेस है, एक सांसों की रेस है और एक धड़कन की रेस है। तो जिन लोगों ने ये अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर सकते हैं, और ये 200 आवर्स का कोर्स YTCAT 2020 है भाई सभी के लिए, कोरोना में भी चलेगा, कोरोना के बाद भी चलेगा, बिकॉज वी हैव लर्न टू लिव विद कोरोना। एंड 10,000+ क्वेश्चन आप ऐप पे देख सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं, ऐप पे जब ये ज्वाइन करेंगे तो आप ये वाला बैच ज्वाइन करना मत भूलिए, फॉर एनीथिंग यू कैन ज्वाइन दिस बैच, दिस कॉन्टेक्ट नंबर पे कर सकते हैं, राइट। सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट रेस, रेस सांसों की, रेस धड़कन की। तो दो ही तरीके का रेस होगा, क्या रेस होगा, अब उस रेस में हम देखेंगे कि अगर बंदा, दो बंदे भाग रहे हैं ए और बी, ठीक है, ए एंड बी, बोथ आर रनिंग। अब ए जो है वो डिस्टेंस पूरा करता है, बी बीच रास्ते में रह जाता है, ए डिस्टेंस पूरा कर लेता है, बी बीच रास्ते में रह जाता है। सो वी विल से ए बीट बी बाय 10 meters, लेट अस से इसने 100 meter पूरा किया और ये भाई 90 meter में ही इसकी बस हो गई, तो जब ये 100 पे पहुंचा था ये 90 ही पहुंचा, सो ए बीट बी बाय 10 meters। यहां पे ध्यान दीजिए, टाइम सेम है, क्या सेम है, टाइम सेम है, बोथ आर मूविंग फॉर सेम पीरियड ऑफ टाइम, सो व्हेन ए फिनिश्ड द रेस बी वॉज, जैसे ये रह गया, ये जब भाई इसने रेस पूरी की ए ने, ठीक है, तो बी जो था वो कहाँ था, 10 meter पीछे था, और हो सकता है आपको टोटल रेस भी दिया हो, तो कहेंगे ए बीट बी बाय 10 meter इन 100 meter रेस, इन 100 meter। ठीक है बेटा, लो इन्हें 100 meter रेस। दूसरी रेस क्या होगी कि ए इज ऑल्सो फिनिशिंग, बी इज ऑल्सो फिनिशिंग एट द सेम टाइम, सो ए टुक लेट अस से 25 seconds बट बी टुक 30 seconds। So what we will say is A beat B by this many seconds, 5 seconds. अब इन दोनों ने डिस्टेंस सेम ट्रेवल किया है, तो इन दिस टाइप ऑफ रेस वी हैव टू टाइप ऑफ आंसर्स, टू टाइप ऑफ रेस इन विच यू आर डिस्टेंस इज सेम, इन अनदर टाइम इज सेम। ठीक है, तो अभी मैं कुछ क्वेश्चन करता हूँ, फिर देखते हैं समझ आता है या नहीं आता, जस्ट ट्राई to get this, okay, Vijay Dinanath Chauhan, so ये बताइए, आपका किलोमीटर रेस है, A beat B by 50 meters, A B को 50 meter से बीट कर देते, अगर A की स्पीड हमारी 40 meter पर सेकेंड है तो B की स्पीड बताएं, so this is the question to tell the speed of B। ठीक है, देखो अब क्योंकि डिस्टेंस से बीट कर रहा है तो भैया टाइम सेम होगा,
डिस्टेंस से बीट किया तो क्या सेम होगा, टाइम सेम होगा। तो हम क्या कहेंगे दैट ए बीट बी बाय 40 सेकेंड दिस 50 मीटर। तो ए का टाइम क्या आ गया सबसे पहले, क्योंकि हमें ए की स्पीड दी हुई है, ए का टाइम ठीक है, ए का डिस्टेंस दिया हुआ है आपको किलोमीटर, ए का स्पीड दिया हुआ है 40, तो किलोमीटर में 1000 मीटर्स रहते हैं, डिवाइड बाय 40, तो इट विल टेक 25 सेकेंड्स। नाउ बी विल ऑल्सो टेक द सेम टाइम, बी विल ऑल्सो टेक द सेम टाइम, द टाइम ऑफ बी विल रिमेन 25, बट द डिस्टेंस ऑफ बी इज ओनली 950। सो 950 डिवाइड बाई 25 गिव्स यू आंसर एज, क्या आंसर आएगा, 38। वेरी गुड, ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। इन ए किलोमीटर रेस ए कैन गिव अ स्टार्ट ऑफ दिस, ये वही बात हो गई कि भाई आगे पीछे नहीं हराया, पहले हमने हरा दिया, ठीक है ना, मतलब जो डिस्टेंस था ए का 1000 आ जाएगा, बी का आ जाएगा आपका डिस्टेंस 960, राइट। ए का 1000 आ गया, बी का आ गया 960। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए क्या कर सकते हैं आप, क्या कर सकते हो, यहाँ ए लिख लीजिए, यहाँ बी लिख लीजिए, ये मेरा बहुत हेल्प करता है सबको, ये बना लेंगे तो ये डिस्टेंस है, ये टाइम है, ये स्पीड है, ठीक है। तो ये वाला पार्ट जो है हमें थोड़ा हेल्प करता है, ए का डिस्टेंस 1000 दिया हुआ है भाई, बी का डिस्टेंस 960 है, ए की हमें स्पीड दी हुई है 50, तो ए का टाइम आ गया 20, बी का टाइम भी 20 होगा, तो बी की स्पीड आ गई 40। ठीक है, इज इट क्लियर टू एवरीवन। ये क्वेश्चन हम बिना टाइम निकाले भी निकाल सकते हैं, ठीक है, कैसे, जो इन दोनों का रेशियो होगा दैट विल बी रिवर्स द रेशियो ऑफ द स्पीड, दैट विल बी द सेम एज द रेशियो ऑफ स्पीड, सॉरी, क्योंकि टाइम सेम है ना। तो ये 1000 और 960 है, इसको कट कट कर लीजिए, जो इसका रेशो आएगा वही मेरा स्पीड का रेशो होगा, इसको कट किया आपका आ जाएगा 25 एंड 24, सो दैट शुड बी द रेशो ऑफ द स्पीड ऑल्सो। नेक्स्ट क्वेश्चन, किलोमीटर की रेस है, ए बी को 5 सेकंड से हराता है, बी की स्पीड 40 दी हुई है, ठीक है, ए की स्पीड पता कर, फटाफट बनाएंगे, क्योंकि इट इज बीटिंग बाय टाइम, बीटिंग बाय टाइम तो डिस्टेंस विल बी सेम, ये भी 1000 करेगा ए बी, बी भी 1000 करेगा, ठीक है, ए भी 1000 है, बी भी 1000 है, बी की स्पीड दी हुई है 40, ए आ गया, ए का जो टाइम आ गया वो आ गया आपका 25, क्योंकि वो 5 सेकंड से बीट कर रहा है बी, तो ए का टाइम आ गया 20, तो ये स्पीड आ गई 50, राइट। वेरी गुड विवेक शर्मा, बहुत अच्छा बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 4000 मीटर का रेस है, आलू बीट्स भालू बाय 10 सेकेंड्स, उसकी टाइम दिया हुआ है, भालू की स्पीड पता करनी है, वही चकोटा बना लेंगे हम फटाफट,
ए लिख लो, ये बी लिख लीजिए। 400 मीटर की रेस है, ए 400 भागता है क्योंकि टाइम से बीट कर रहा है, तो बी भी 400 ही भागेगा, ठीक है। और ए का जो टाइम है, ए की जो भालू की स्पीड 8 है, बी की स्पीड 8 है, तो बी का टाइम आ गया 50, ए का टाइम आ जाएगा 40 क्योंकि 10 सेकंड से बीट, और ए की स्पीड आ गई 10, ठीक है। गॉट इट और नॉट, बोलिए सभी लोग। वेरी बस, बहुत सिंपल है यार, थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेरी गुड, ऑल ऑफ दोज हु यू गॉट 10, वेरी गुड। किलोमीटर की रेस है, ए बी को स्टार्ट देता है 100 मीटर की और 20 सेकंड की, ठीक है। दोनों दे रहा है, या तो वो 100 सेकंड से हराएगा या 20 सेकंड से हराएगा। टाइम टेकन बाय बी टू कंप्लीट द रेस। अब इसने दो केसेस दे दिया, पहला केस क्या दिया, पहले केस में क्या बोलता है कि वो 100 मीटर से हरा रहा है, तो मतलब जब वो 100 चलेगा, 1000 चलेगा, दूसरा भैया चलेगा 900। दूसरे केस में क्या बता रहा है कि अगर इसको ए को 30 सेकंड लगते हैं, इसको टी प्लस 20 सेकंड लगते हैं, ठीक है। इफ इट टेक्स टी सेकंड, इट टेक्स टी प्लस 20 सेकंड्स, राइट। इज इट क्लियर फॉर द सेम डिस्टेंस, या तो ये वाला सीन बनेगा या ये वाला सीन बनेगा। तो हम इसको थोड़ा ध्यान पूर्वक समझते हैं, यहां से हमारे भैया चले, ठीक है, और ए भैया तो दोनों केसेस में पूरा डिस्टेंस ट्रेवल कर ही रहे क्योंकि ए भैया जीत रहे। बी भैया या तो उतने ही टाइम में 900 पे पहुंच रहे हैं या टी प्लस 20 सेकंड में 1000 पे पहुंच रहे हैं। क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो 100 मीटर का जो वो पीछे रह गया था उसको बी 20 सेकंड में पूरा कर लेता है, राइट? यस नो, तो स्पीड ऑफ बी कम्स आउट टू बी 5 मीटर पर सेकंड। क्या आ गई स्पीड? 5 मीटर पर सेकंड। क्लियर हो गया, राइट। अब क्या आ गया, 5 मीटर पर सेकंड आ गया, और इसको 20 से मल्टीप्लाई कर दिया, नहीं सॉरी 1000 से डिवाइड कर दिया, तो 200। ये एक तरीका है। रेशो से कैसे पलटेंगे इसको? भैया देखो, डिस्टेंस का रेशो 1000:900 है, मतलब 10:9 है डिस्टेंस का। टाइम का बेटा जी, टाइम का रेशो क्या होगा? 9:10, बोलते नहीं। डिफरेंस कितना है? 20 सेकंड का, तो ये 180 आ गए, ये 200 आ गए। ए का टाइम 180, बी का टाइम 200, ये 5 बिना निकाले भी काम चल सकता है। बट कई बार क्वेश्चंस पे डिपेंड करता है, उसने आपको बी की स्पीड पूछी हो सकती है, ए की स्पीड पूछी हो सकती है। ए की स्पीड क्या आएगी अगर बाई चांस पूछ ले, तो 1000/180, That is the speed of A. Got it? कुछ भी पूछ सकता है इसमें से, he can ask you anything. अगर सीधा टाइम पूछा तो सीधा कर सकते। ये क्वेश्चन करके दिखाइए। 200 मीटर का रेस है, ए बी को 25 मीटर का स्टार्ट देता है और 10 सेकेंड से जीत जाता है, या उसको वो 45 मीटर का स्टार्ट देता है एंड रेस एंड्स इन ए डेड हीट। डेड हीट का मतलब होता है बराबरी का मुकाबला, सेम समय पे दोनों खत्म करते हैं, ना ए जीतता है ना बी जीतता है, नाइदर ए विंस नॉर बी विंस। सो 100 मीटर में, अरे दूसरा क्वेश्चन, हाँ 25 मीटर का स्टार्ट देता है, ए विंस बाय 10 सेकेंड। सो आई कैन से ए विंस बाय
25 meter plus 10 seconds or A wins by 45 meters. From here it means 10 seconds is equal to 20 meters, which comes out to be speed of B, which is 2 meter per second, which is 2 meter per second. Okay. So, agar A ki speed, B ki speed 2 meter per second aa gayi, to B ka time kya aa gaya bhaiya 200 meter ke liye 100 second. Theek hai, 100 second aa gaya, B lega. अब बी जितनी देर में भागेगा, ये कितने देर के लिए ले रहा है बी 100 सेकंड, कितनी देर के लिए 200 मीटर के लिए. अब हमें ए का टाइम पता करना है, तो जितने टाइम में ए 200 भागता है उतने टाइम में बी सिर्फ कितना कर पाता है, बी कर पाता है 155. ये एग्जाम टाइप क्वेश्चन है भाई, 155. क्यों? क्योंकि वो 45 मीटर से हराता है. तो इसको अगर 200 मीटर भागने में बी को 100 सेकंड लगते हैं तो 155 भागने में उसको लगेंगे 77.5, और इतने समय में हमारे ए महाराज जो है वो पहुंच जाएंगे. ठीक है, तो 77.5 इज द आंसर. आई नो कुछ लोगों को ये समझ नहीं आया होगा, इस क्वेश्चन को दोबारा देख लीजिए, शुरू से कराता हूँ. अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं. ए ने बी को 25 मीटर से हराया और 10 सेकंड भी पीछे कर दिया, या उसने 45 मीटर से हराया. मतलब क्या कहता है भाई, या तो ऐसे करो 25, ए बी को बोलता है कि तुम्हें 25 कचौरी मिलेंगी और 10 समोसे मिलेंगे, या 45 कचौरी ले लो. तो वो हिसाब लगाता है कि 10 समोसे के अदला बदली 20 कचौरी मिल रही है. इट मीन्स 1 समोसा इज इक्वल टू 2 कचौरी. और इसका मतलब हो गया, या तो 25 मीटर से हराऊंगा और 10 सेकंड से हराऊंगा, राइट, या 45 मीटर से हराऊंगा. ए और बी को सरकार ने जुर्माना लगाया कि 25,000 रुपये या 10 दिन की जेल, राइट, 25,000 रुपये प्लस 10 दिन की जेल, या 45,000 रुपीज, या तो 25,000 रुपये दे दो और 10 दिन की जेल लगेगी, या 45,000 रुपये लगेंगे. तो भाई वो कैलकुलेट करता है ना कि जेल का रेट क्या हो गया, 2,000 रुपया पर डे, सेम चीज़ हो गई. तो बी की स्पीड क्या आ गई, 2 मीटर पर सेकेंड. ये निकाल लेंगे, काम चल गया. बी की स्पीड आ गई, बी की स्पीड आ गई तो बी का टाइम आ जाएगा. हाँ, तो बी की स्पीड कितनी है, 2 मीटर पर सेकेंड. तो जितनी देर में बी 155 भागता है उतनी देर में ए भाग जाता है 200, और हमें ए का 200 का टाइम निकालना है, मतलब बी का 155 का टाइम निकालना है, 77.5. ए बी को 10 मीटर का स्टार्ट देता है 100 मीटर की रेस में और 1.25 सेकंड से हरा देता है. हाउ लॉन्ग डज बी टेक टू कंप्लीट द 100 मीटर रेस इफ ए रन्स एट ए रेट ऑफ 10 मीटर पर सेकंड. चलिए, जब ए 100 भागेगा तो बी भैया को कितना भागना है, बी को 90 ही भागना है ना, क्योंकि 10 का तो उसके पास लीड है. ए की स्पीड है 10, तो ए का टाइम क्या हो गया, ए का टाइम हो गया हमारा, ए का टाइम हो गया हमारा 10 ही आ गया ए का टाइम. ठीक है, ओके. अगर ए का टाइम 10 है तो बी का टाइम हो गया 11.25, और इसकी स्पीड क्या होगी, 90/11.25. बी की स्पीड आ गई 8.
ठीक है, अब ये बोल रहा है कि भाई बी का टाइम बताना है 100 मीटर रेस के लिए, तो 100 डिवाइड बाय 8, इट विल बी 12.5। जी, वीडियो और योर वॉइस इज नॉट सिंक। हाँ, आज थोड़ा इंटरनेट थोड़ा स्लो है, सो प्लीज़ वेयर विद अस, टुमारो इट शुड नॉट हैपन। थोड़ा आगे पीछे आ रहा होगा, कोई बात नहीं, गॉट इट। ये जो दोनों क्वेश्चन है, प्लीज मेक श्योर यू आर यू नो डूइंग दिस क्वेश्चन सीरियसली, बिकॉज दीज टू क्वेश्चन आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट। अ प्रीडेटर इज चेजिंग इट्स प्रे, द प्रीडेटर टेक्स 4 लीप्स फॉर एवरी 6 लीप्स ऑफ द प्रे, एंड द प्रीडेटर कवर्स एज मच एज डिस्टेंस इन 2 लीप्स एज 3 लीप्स ऑफ द प्रे, विल प्रीडेटर सक्सीड इन गेटिंग इट्स। ये प्रीडेटर और प्रे वाला क्वेश्चन है, ये शायद हमने पहले भी किया था, नहीं तो अभी भी कर देते हैं। ये TST का बेसिक यूज करता है। अब इसमें क्या है कि भाई एक का स्टेप बड़ा है और एक की स्टेप लेने की स्पीड ज़्यादा है। जैसे प्रीडेटर टेक्स 4 लीप्स फॉर एवरी 6 लीप्स ऑफ द प्रे, मतलब जितनी देर में प्रीडेटर ठीक है 4 स्टेप लेता है, लीप 6 स्टेप ले लेता है, राइट। और एंड द प्रीडेटर कवर्स एज मच एज 2 इन 2 लीप्स एज इन 3 लीप्स ऑफ प्रे, तो मतलब उसका लीप जो है वो बड़ा है प्रीडेटर का, क्योंकि वो 2 लीप में ही उतना डिस्टेंस कवर कर लेता है जितना वो 3 लीप में कर। तो यहाँ से हम निकल लेंगे कि भाई ये 3 लीप लेता है, 3 मीटर का स्टेप मारता है, ये 2 मीटर का स्टेप मारता है, और ये 1 सेकंड में 4 स्टेप मारता है, और ये 1 सेकंड में 6 स्टेप मारता है। तो 4 स्टेप मारे, 3 मीटर का स्टेप है, इसने 12 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया, 6 है 2 है, इसने 12 किया, तो भाई ये कभी भी उसको पकड़ नहीं पाएगा, क्योंकि जो भी उनका डिस्टेंस होगा वो हमेशा के लिए राइट सेम रहेगा, राइट। तो दो ही चीज़ होगा, एक रेट एट विच स्टेप इज टेकन, एंड सेकेंड इज द साइज ऑफ द स्टेप, ठीक है। तो साइज ऑफ स्टेप को रेट एट विच स्टेप इज टेकन से मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट, तो वो आपका आ जाएगा, ठीक है बेटा, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ता है, ये क्वेश्चन बहुत आता है, स्नैप में तो ये बहुत बार आया, कैट में भी आया हुआ है ये क्वेश्चन। ए कैन गिव अ स्टार्ट ऑफ 50 मीटर और 10 सेकेंड्स, अभी बताया मैंने, या वो है, तो बी का स्पीड आ गया सीधा सीधा, बी का स्पीड आ गया हमारा, स्पीड ऑफ बी इज इक्वल टू 50 मीटर पर सेकेंड, राइट, 50 मीटर पर सेकेंड, नहीं सॉरी 5 मीटर पर सेकेंड। हाउ लॉन्ग ए विल टेक टू कंप्लीट द रेस, तो बी का स्पीड आ गया ये, ठीक है, बी का टाइम क्या आ जाएगा, बी का टाइम आ गया हाउ लॉन्ग ए, क्योंकि ये देखो इसमें या तो एक ही स्पीड निकाल के कर दो, या हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं कि 2950 में जितना टाइम लगाएगा, ए को 1000 में उतना टाइम लगेगा, तो बी का 950 का टाइम निकालना है, सो डिवाइड बाय 5 आ जाएगा, 190 सेकेंड आ जाएगा, राइट। या ऐसे करो, बी का टाइम निकाल दिया 200 आ गया ना बी का टाइम, तो ए का टाइम उससे 10 कम होगा, क्योंकि वो 10 सेकंड से हराता है, एक आगे 100, चलिए 1 किलोमीटर की रेस में ए बीट को 36 मीटर या 18 सेकंड से हराता है, और ए का टाइम ओवर द कोर्स पता करें, भैया ए की स्पीड आ गई सीधी, बी की स्पीड आ गई यहाँ से, व्हाट इज द स्पीड ऑफ बी, बी का स्पीड आ गया 2 मीटर पर सेकेंड, बी का स्पीड आ गया 2 मीटर पर सेकेंड, तो फिर ए का स्पीड क्या आ गया, एक बी का टाइम निकालो पहले,
बी का टाइम निकाल के आ गया हमारा कितना आ गया 500। ए के टाइम के लिए इसमें से 18 माइनस कर दो 482। ठीक है, हजार मीटर की रेस है, ए बी को 70 मीटर और 7 सेकंड से हरा रहा है। व्हाट विल बी ए इस टाइम, ए का टाइम क्या होगा? ठीक है, तो भाई स्पीड आ गई दस, तो बी का टाइम आ गया। बी की स्पीड आएगी हमेशा, हारने वाले की स्पीड आएगी। बी का टाइम आ गया भाई 100 और ए का टाइम आ गया 100 सेकेंड। ए का टाइम आ गया 93। ठीक है, ओके। एक किलोमीटर की रेस में 4:40 से हार रहे हैं हम, नहीं पी 4:40 में करता है, क्यू वही डिस्टेंस को 5 मिनट में करता है। सो फ्रॉम हियर वी नो दैट ए बीट बी बाय हाउ मेनी सेकेंड्स, 20 सेकेंड्स। व्हाट इज द स्पीड ऑफ बी, बी की स्पीड क्या होगी, 1/5 इंटू 5 मिनट है ना, तो डिवाइड बाय 60 आ जाएगा, इंटू यहाँ पे 60 करते हैं। ठीक है, सो ये आ गई 12 किलोमीटर पर आवर, राइट, 12 किलोमीटर पर आवर, राइट। या इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, या इसी को यहीं से कर लो, क्योंकि हमारा टाइम सेकंड्स में है ना, तो 1000 मीटर को 300 में कर रहा है। थाउजेंड को कितने में कर रहा है, 300 सेकेंड में। तो दिस इज द स्पीड ऑफ बी, और बी कितने से हार रहा है, 20 सेकेंड से, तो इनटू 20 कर देंगे, तो ये आंसर आ जाएगा 66.6 मीटर। सो मूविंग नेक्स्ट, 100 मीटर की रेस में ए भागता है 4 मीटर प्रति घंटा की स्पीड से। ठीक है, अगर ए बी को 10 मीटर की स्टार्ट देता है और फिर भी उसको 5 सेकंड से हरा देता है, तो बी की स्पीड क्या है? सेम बनाएंगे हम, ए का डिस्टेंस है 100, बी 10 मीटर से हार रहा है, तो बी का डिस्टेंस है 90। ए की स्पीड है 4, ए का टाइम आ गया 25, ए का टाइम अगर 25 है, बी का 5 सेकंड ज़्यादा है, तो बी का टाइम आ गया 30। 90 को 30 में करना है, तो स्पीड आ गई 3 मीटर पर सेकेंड, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए कैन रन 1 किलोमीटर इन 5 मिनट, बी कैन रन द सेम डिस्टेंस इन 6 मिनट, 1 मिनट से हराता है, हाउ मेनी मीटर्स स्टार्ट ए कैन गिव टू बी सो दैट द रेस में एंड इन ए डेड हीट। तो वो उसको कितने से हरा रहा है, 1 मीटर से हरा रहा है, कितने से, 1 मिनट से। ठीक है, या इसको शॉर्टकट में भी मैं करा देता हूँ, टाइम का रेशियो 5:6 है, ठीक है, तो डिस्टेंस का रेशियो होगा 6:5। तो अगर ये वाला 1 किलोमीटर भागेगा, ये 5/6 भागेगा, मतलब 1/6 से वो उसको बीट कर रहा है, और 1/6 किलोमीटर आंसर आ गया। स्पीड अब स्पीड निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, पिछला क्वेश्चन भी मैं आपको ऐसे ही करा सकता हूँ। ठीक है, ये वाला जो क्वेश्चन है, ये सेकंड्स में कन्वर्ट कर लीजिए बेटा जी, ये 300 सेकंड हैं और इसके हो गए आपके 280 सेकंड। कट करेंगे तो ये 15 और 14 आ गया, तो ये अगर 15 किलोमीटर भागेगा, ये 14 भागेगा, अगर ये 1 होगा तो ये 14/15 होगा, मतलब 1/15 किलोमीटर इज द आंसर। ये रेशो का कमाल, ठीक गाइस।
last type of question when A beat B and B beat C. 100 मीटर की रेस है, ए 100 भाग रहा है, ये कंबाइनिंग ऑफ रेशो से होगा. ए 100 भाग रहा है, बी हमारा भाग रहा है कितना, बी भाग रहा है 20 कम 80. अब एक दूसरी रेस में बी अगर 100 भागता है तो सी भागता है उसमें, सी भाग रहा है 75, और ए और सी का रिलेशन पूछा. तो इसमें रेशो को कंबाइन कर सकते हैं, ए बाय बी का रेशो जो है वो आ गया 100/80, बी बाय सी आ गया आपका 100/75. दोनों को कंबाइन कर लिया, ए बाय सी का रेशो आ जाएगा कट कट करके 100/60, तो 40 मीटर से हरा दे. दूसरा फंडा क्या है कि बी ए 100 है, बी 80 है, इसको भी 80 बना लो. इसको 80 बनाएंगे तो ये 80 रह जाए और ये 65 रह जाए. ठीक है, बहुत आसान है, बड़े आराम से कर सकते हैं और ये काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, आता भी है. और दूसरा फंडा ये होता है कि ए बी को 20 से हरा रहा है, बी सी को 25 से हरा रहा है, तो 45 से हराएगा. बट बी 100 को, बी को 100 भागने का मौका ही नहीं मिला, राइट, इसीलिए 45 से आंसर थोड़ा सा कम आएगा. ए बी को 70 से आ गया, उसको वो 50 से आ गया. ठीक है, तो ये 200 और 170, ये वाला 200 और ये 180, रेशियो कंबाइन कर दीजिए, आंसर आ जाएगा. मतलब ये 20 और 17 लिख देते हैं और ये 20 और 18 लिख देते हैं. इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे कर दो, 400/17×18 कितना होता है भाई, 306 होता है शायद. तो 94 मीटर से ए सी को हरा देगा 400 मीटर. देखो ना, 200 में मोटा मोटा 50 बन रहा है, 50 का डबल 100 हो गया, उससे थोड़ा सा कम आना चाहिए. ए बी 12 मीटर, बी सी 12 मीटर, 12 और 100 ये हो गया 37 हो गया अप्रोक्सीमेटली, 100 में 37 हो गया. छोटा करने के लिए थोड़ा कम ले लो, 100 में 37 हो गया, छोटा करने के लिए लेट अस टेक 36 ले लेते हैं जैसे. ठीक है, या थोड़ा और कम ले लो, 32 ले लो, 33 ले लो, 250 में 70-75 के पास आंसर आ जाएगा. एग्जैक्टली निकाल लेते हैं, ये 100 है, ये 75 है, ये 100 है, ये 88. ठीक है, इसको कट करो, ये 43 आ गया, इसको कट करो, ये 4 पे कटा, ये 25 और 22 आ गया. गुना किया, ये आ गया 100 और 66. 100 है तो 66 है, 250 होगा तो कितना होगा, 250 से गुना कर दीजिए इसको, तो ये आ जाएगा आपका 250 होगा तो 165 आ जाए, 100 तो 85 के पास है, 85 मीटर, 34 आ गया ना 100 के पीछे. थैंक यू डियर, थैंक यू, लव यू. राइट, 80 पॉइंट की गेम है, उसमें 10 पॉइंट से हरा रहा है उसको. 80 को 70 आ गया और ये सी को हरा रहा है
60, ए ही हरा रहा है अभी, ए टू बी और ए टू सी दिया हुआ है। अब हमें इनका देखना है, वी हैव टू सी देयर हाउ मेनी पॉइंट्स बी कैन गिव सी इन ए गेम ऑफ 70, 10 ही पॉइंट्स दे सकते सीधा आगे। अब ये अगर पूछता इन्हें गेम ऑफ 140, फिर 20 पॉइंट्स आ जाते। भाषा बदली हुई है, क्वेश्चन वही है सर, ठीक है। 160 पॉइंट की गेम है, ए बी को 10 पॉइंट देता है और सी को 30 देता है, तो 160, 150, 130, ये इनका रिलेटिव वैल्यू आ गया। ये 15 आ गया और ये 30 आ गया, ये 60 नहीं 13 आ गया, नॉट 30, 13। इफ इट विल बी 60, दिस विल बी 52। 8 से हरा दो विद 8 पॉइंट्स। कॉन्टेक्स्ट चेंज किया है, या तो आपको ए बी और ए सी दिया होगा तो बी सी पूछा होगा, अगर ए बी और बी सी दिया है तो ए सी पूछा होगा, ऑब्वियस ही बात है यार, दो का रिलेशन दिया है दूसरे का पूछा होगा। सर्कुलर मोशन बेटा नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा, आज काफ़ी हो गया, नहीं तो फिर उलझ जाएंगे हम। सर्कुलर मोशन वी विल डू इट इन द नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्लास में आई विल टेक केयर ऑफ द सर्कुलर मोशन, ठीक है। सो ये नेक्स्ट क्लास में करेंगे, आज हो नहीं पाएगा कवर, ठीक है। सो दिस बैच इज यू नो यूट्यूब 200 आवर्स ऑफ कोर्स, प्लीज डू ज्वाइन दिस। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज्वाइन कर सकते हैं, और ऐप डाउनलोड कर लीजिए, और उसके बाद आपका जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, इट बैच। थैंक यू वेरी मच गाइज, गॉड ब्लेस यू ऑल, बाय बाय।